या चलो निकालो। तुम्हारे लिए मैं नई गाड़ी लाया हूँ, उसको अनबॉक्सिंग करने का है ना। ये अंदर, इसके अंदर क्या है, गाड़ी है ना, इसको अनबॉक्सिंग करने का है ना। बड़ा ट्रक है तुम्हारे लिए, तो अभी तू इसको खोलेगा ना, इसका अनबॉक्सिंग करेगा ना। हाँ तो चलो इधर से ऐसा, चलो चलो आओ, उठाओ इसको, चलो लेके चलो। बच्चों हम अभी है इसका अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। देखो कितना डंप करता है ये। इसको अभी देखो, हमने ना इसका अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। हमने टिल्लू के लिए नई गाड़ी मंगाई है तो अनबॉक्सिंग करने वाले हैं इसका। हाँ ना टिल्लू, करते हैं ना अनबॉक्सिंग। चलो अनबॉक्सिंग अभी करते हैं। चलो बैठ जाओ, टिल्लू बैठ जा रहा है ये सब। चलो खोलो अभी टिल्लू। चलो हेलो, टिल्लू के पास मैंने चक्कू दे देता हूँ। कैसे खोलेगा टिल्लू? इधर से ऐसा। पहले मैं रुको, पहले मैं यहाँ से ऐसा कर देता हूँ। देखो बच्चों, पकड़ो बॉक्स को। यहाँ से खुल गया बच्चों। अभी यहाँ से ऐसा खोल देता हूँ मैं। से भी खुल गया बच्चों। अभी रुको, अभी यहाँ से ऐसा भी खुल गया है बच्चों। अभी अनबॉक्सिंग करो, चलो निकालो क्या निकलता है। वो पहले निकालो, पूरा बॉक्स खोलो पहले। हो पूरा बॉक्स खोल दिया। चलो निकालो इसके अंदर से। ओ ये क्या निकला? बॉक्स को हटाओ टिल्लू अभी। चलो ये देखो, हमारी गाड़ी निकली इसके अंदर। चलो थैली में से उतारो टिल्लू, ऐसा ही बैठ जाओ तुम। चलो क्या निकलता है इसके अंदर से। हाँ रुको, हम थैली, रुको एक धीरे धीरे निकालते हैं हम। रुको, इसको पहले चलो निकालते हैं हम। चलो बच्चों हमने निकाल लिया। चलो ट्रॉली को उठाओ। ये देखो हमारा मिनी स्वराज ट्रैक्टर है। तो इस साइड में रखो। ये देखो हमारा स्वराज ट्रैक्टर है मिनी, है ना टिल्लू? ये निकला उसके में से। और क्या निकला? और ये क्या है? ये तो टूटा हुआ है। ये देखो ये टूटा हुआ है बच्चों, इसको जोड़ना पड़ेगा ऐसे ही। और ये ट्रॉली है हमारे पास। चलो ये ट्रॉली को लगा दो, है ना? ट्रॉली लग गई है। अभी ये लाओ। चलो इसको अभी ऐसे लगा देते हैं बच्चों, है ना? इसको मैं लगा देता हूँ ऐसे ही। ये लग गया है बच्चों। देखो हमारी ट्रॉली लग गई है ना? हमारा मिनी स्वराज ट्रैक्टर तैयार है ना टिल्लू? देखो कैसे होता है। हट जाओ, तैयार हो चुका है। हाँ रहने दो उसको। ये देखो कैसा है।